हेलो फ्रेंड मो प्रियंका आपण मैंने समस्त को कोरापुट ओडिया ब्लॉग्स चैनल रो स्वागतम करुच्ची। आज मु आपण मानक आमर छोट पिला बा बड़ लोक को किपरि आमे ठंडा काश कफ भली समस्या तुरंत आराम पाई परिबा। आज मु आपण मानक एमिति एक घरोई उपचार करके देखैबी जहाँ निजे रोषेई घरे आमको अति सहजरे मिल जिवो। ठंडा काश ज्वर नाकरू पानी बाहरिबा भली समस्या को आमे कम समय भितर ताकू दूर करि परिबा। मु निजे यह परीक्षा करके देखी मो झील को बेसी ठंडा काश होता मु निजे परीक्षा करके देखला पर मु आपण मानक सहित ये वीडियो शेयर करुच्ची। तो आसंतु देखिबा ये वीडियो को आमे देखंतु। यह करबा पई मु एठी 7टी लवंग नेछि ता सहित 7टी गोलमरीच नेछि। देखंतु यह आमर रोषेई घर रे अति सहजरे ए सामग्री मिल जिवो। यह ठंडा काश ज्वर एवं नाकरू पानी बाहर बहुत कम समय आमको आराम दे थाए। तो देखंतु मो गैस रे आमर रुटी करबा तावा को गरम कर दिछि। आमर तावा गरम हो गलानी। तो अबे मो लवंग एवं गोलमरीच को एथिरे भल कि टिके भाजी देबी। देखंतु आमर गोलमरीच एवं लवंग भल भाव भाजी हो गलानी। आस्ते आस्ते कलर चेंज होबार लगी पड़ी। देखंतु व्हाइट कलर देखा गलानी। एथिरे आमर धुआं बाहरिलानी। एबे आमे याको आमर रुटी बेलिबा बेलना और बाड़ी रे ताकू गुंड कर देबा बा छेंची देबा। तो देखंतु आमर गुंड हो गलानी। मो गोटे चेमुटे गुंड एवं आमर 1 स्पून महो ऐड करी। यह एतिकी एही परिमाण आमर होचे 2 वर्षर पिला मानक आमे एही परिमाण रे खाइबा को देई परिबा। आपण माने एमिति निश्चय करंतु एवं 1 ରୁ 2 दिन भितरी पिला मानक आराम लागिबो। जे परि खास हितरे मध्य एथि उपचार मिली थाए। आपण माने थरे निश्चय ट्राई करंतु। आ वीडियोटी भल लागले प्लीज लाइक कमेंट एवं शेयर करंतु एवं चैनल रे नथले चैनल को सब्सक्राइब करि दियंतु एवं पाखर थिबा बेल आइकन को प्रेस करि दियंतु।